यदि आपको कमर में दर्द है और कमर से ऐसे टांगों में दर्द जा रहा है, पिंडलियों तक आ रहा है, यहाँ सुनपन हो सकता है पैरों में हो या साइड में पिंडलियों को दर्द हो, तो ये सियाटिक नर्व कंप्रेशन होता है। सियाटिका जिसे आम भाषा में बोलते हैं। L4, L5, S1 या S2, S3 पे आप देख सकते हैं सियाटिक नर्व लिखा हुआ। फिर ये नर्व धीरे धीरे आके ब्रांचों में बढ़ जाती है और जिस जगह नस दबती है वहाँ दर्द होता है। इनके बीच में ये डिस्क, इसके अंदर एक लिक्विड होता है जिसको न्यूक्लियस पल्पोसस बोलते हैं। वो क्या होता है, ये डिस्क जब टूटती है या डिस्क कमज़ोर होती है, वहाँ से निकल के किनारे नसों को ऐसे दबा रखा होता है। इसको कैसे सही कर सकते हैं आओ दिखाते हैं।